हेलो दोस्तों, टेक्निकल नॉलेज में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हमारे पास फ्रिज का कंप्लेन आया है जो कि साउंड कर रहा है कंप्रेसर चलने पर ट्रिंग रिंग करके। तो अभी हम इसमें पता करने वाले हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो पहले प्रॉपर तरीके से चेक करेंगे हम लोग पीछे की तरफ कुछ नट वगैरह लूज तो नहीं है, कुछ कोई चीज़ टच तो नहीं हो रहा है इसमें। और आगे हम लोग अंदर की तरफ जाके देखेंगे कि इधर लीक वगैरह तो नहीं है, कुछ इस तरीके का गैस का साउंड तो नहीं है। और आगे हम लोग फ्रंट साइड में जाके चेक करेंगे कि कहीं फ्रंट साइड में आइस तो नहीं आ गया है, क्योंकि आइस आने की वजह से जो कि पंखा कभी-कभी टच होकर साउंड करता है। तो हम लोगों ने अभी फाउंड आउट किया कि यह जो आप ट्रे देख रहे हैं, वाइट कलर का जो ट्रे है, वो ट्रे क्या है कि निकल गया था। इसके एक लॉक होता है नीचे कंप्रेसर के ऊपर की साइड में, वो निकल गया था, इसलिए वह कंप्रेसर चलने के टाइम में वह उससे टच होकर वाइब्रेट कर रहा था, इसलिए साउंड आ रहा था। और ये देखिए दोस्तों, वायर मेश टाइप फ्रिज है, देख सकते हैं ये जो कंडेंसर है इसका वायर मेश टाइप है। और एक फ़िल्टर लगा हुआ है, छोटा सा फ़िल्टर। कभी कभी आप अगर रेफ्रिजरेंट डालते हैं तो इस फ़िल्टर को ज़रूर चेंज कर दें, क्योंकि हो सकता है कि यह ब्लॉकेज अक्सर करके हो जाता है। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए टेक्निकल उद्देश्य को, और आगे शेयर करते रहिए। और देखिए इस तरीके से फ्रिज के अंदर लगा, इसमें दो पाइप से लगे होते हैं। एक पाइप को हम लोग को क्लोज करके रखना होता है और एक पाइप को ऑन करके रखना, जिससे कि अंदर का जो पानी है यह पीछे के ट्रे में आता है और कंप्रेसर के हीट से अपने आप यह ड्राई भी हो जाता है। तो हम लोग आ गए हैं फ्रंट साइड में। फ्रंट साइड में हम लोग देखते हैं कि आइस जमा है कि नहीं जमा है। तो फ्रंट साइड में आइस नहीं जमा है, एकदम क्लियर है। और फ़ैन का जो है कि साउंड भी क्लियर। इस तरीके से बटन दबाकर आप फ़ैन को चेक कर सकते हैं। इस तरीके से बटन दबाएंगे तो फ़ैन रनिंग में आपको चलने का महसूस होगा उस बटन को। हम लोग फ्रिज का डोर लगाएंगे तो वह बटन दब जाता है, जिससे कि फ़ैन चलने लगता है। और देख सकते हैं नीचे भी लाइट ऑन है, जिससे कि हमारा काम कर रहा है। और थर्मोस्टर आप थोड़ा कमती कर दीजिए ठंडी के टाइम में। अब ठंडी के टाइम में कम से कम आप 1 से 2 टेम्परेचर रख सकते हैं। ज़्यादा रखेंगे तो क्या है कि आइस बिल्डअप करने लगेगा फ्रिज आपका, जिससे कि आपको फिर प्रॉब्लम होगा, कूलिंग की समस्या आएगी, साउंड की समस्या आएगी, इस तरीके की समस्या आएगी। लेकिन आज का जो हमारा प्रॉब्लम था वो था वाटर ट्रे जो कि कंप्रेसर के ऊपर में रहता है, जिससे वो टच होकर साउंड आ रहा था। तो हम लोगों ने अभी सॉल्व कर दिया है। तो यह जानकारी आपको कैसी लगी तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए टेक्निकल उद्देश्य को, और आगे शेयर करते रहिए। और भी बहुत सारी वीडियो बनी है तो एंड तक देखिए दोस्तों। थैंक यू, गुड बाय, टेक केयर।